दोस्तों आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे Vivo Y20 के बारे में। और अगर आपके पास Vivo Y20, Y20G, Y20i या तो Y21 इसमें से कोई भी मॉडल है और उसमें जो है ये जो ईयर स्पीकर का साउंड बहुत ही स्लो सुनाई दे रहा है, आपको ठीक से सुनाई नहीं दे रहा है, और आप कभी गाना बजाते हो या तो कुछ जब रिंग आता है आपका ये जो स्पीकर का आवाज़ है बहुत कम सुनाई दे रहा है, तो आप इसको घर में ही ठीक कर सकते हो। किसी रिपेयरिंग शॉप में जाके आपको स्पीकर चेंज करने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसका जो प्रॉब्लम है इधर ही प्रॉब्लम है। आप इसको आराम से घर में ही सॉल्व कर सकते हो, किसी रिपेयरिंग शॉप में जाने का ज़रूरत नहीं है, या तो आपको स्पीकर चेंज करने का ज़रूरत नहीं है। तो वैसे से मैं एक टेक्नीशियन हूँ, मैं ऐसे ही साफ करके या तो ऐसे ही क्लियर करके देता हूँ जिसमें कि आपका स्पीकर का साउंड या तो ईयर स्पीकर का साउंड बढ़ जाता है। तो दोस्तों ऐसे ही इसी के चलते इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो उसके लिए वीडियो को अगर पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा वीडियो आपको इस चैनल में मिलता रहेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपका ये वाला जो स्पीकर है जी, जो कि मतलब रिंगर होता है, या तो आप जब कभी भी गाना बजाते हो, यूट्यूब देखते हो, वो जो साउंड अगर कम आ रहा है तो आप उसको कैसे बढ़ा सकते हो। देखिए दोस्तों, इसको बढ़ाने का एक ही मात्र छोटा सा तरीका है। आपको एक सिम रिजेक्टर टूल लेना है, और सिम रिजेक्टर टूल लेके ये जो होल है, 3 होल होता है या तो छोटा छोटा होल होता है, उसमें से एक होल को ओनली होल कर देना है, क्योंकि इसका स्पीकर जो है नीचे रहता है, उसके ऊपर एक जाली रहता है। वो जब जाम हो जाता है तो आपका स्पीकर में क्या होता है ना, आवाज़ बहुत कम आता है। जब एक होल कर दोगे, एक या तो 2 ऐसे होल कर दोगे, तो आपका आवाज़ जो है बहुत ज़्यादा सुनाई देगा और आपका जो है प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये जो नीचे का स्पीकर। और अगर आपका ईयर स्पीकर में कम सुनाई दे रहा है तो आपको पहले तो एक ब्रश लेके इसको साफ कर देना है। देखिए ये जो ऊपर वाला ग्रिल होता है, इसमें क्या होता है ना, पसीना जाता है, पसीना जाके क्या होता है, धूल जो है धीरे धीरे जाम हो जाता है। आप लोग देख सकते हो ये जगह में जो छोटा छोटा होल है, अगर ये इस ब्रश में नहीं होता है तो एक पतला सा कोई भी पिन लेना, लेके एक होल को साफ़ कर देना, ऐसे करके साफ़ कर देना। साफ़ करके बाद में ये वाला पुराना वाला ब्रश में से अच्छा से ऐसे साफ़ कर देना। आपका आवाज़ जो है एकदम क्लियर आएगा और बहुत ज़्यादा आएगा। आपको कोई स्पीकर चेंज करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, या तो कुछ भी ये जो नीचे का स्पीकर या तो ऊपर का स्पीकर जो है चेंज करना नहीं पड़ेगा, और आराम से जो है ये घर में ही ठीक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यही था आज का वीडियो में, ज़्यादा कुछ नहीं। अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना, और ये जो बात मैंने बोला उसको एक बार ट्राई करना, उसके बाद जो है आप स्पीकर लगाने का कोशिश करना या तो कुछ भी करना। और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि ठीक हुआ कि नहीं। और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग का दोस्तों के साथ शेयर करना। ठीक है दोस्तों, तो यही था आज का वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।